हेलो एंड वेलकम टू द कौन बनेगा स्मार्ट बाय चैनल। कैसे हैं आप लोग। आज हम आपसे शेयर करेंगे टॉप 5 बेस्ट बजट वॉल क्लॉक्स अवेलेबल इन इंडिया इन 2021। हमारे लिस्ट में 5th स्पॉट पर है अजंता क्वार्ट्ज डिजिटल वॉल क्लॉक। 1971 में अजंता क्वार्ट्ज एस्टेब्लिश की गई और इसी के साथ वॉल क्लॉक की प्रोडक्शन भी शुरू हुई। वॉल क्लॉक और रिस्ट वॉच के मार्केट में खुद को वैल्यूएबल कंपनी के रूप में एस्टेब्लिश करने के बाद इस कंपनी ने एलईडी लाइट्स और होम अप्लायंसेज में एक इंपॉर्टेंट प्रेजेंस के साथ एफएमसीजी वर्टिकल में अपना इंटरेस्ट लिया और प्रोडक्ट डेवलपमेंट में लग गए। इस कंपनी की तरफ से ब्यूटीफुल स्वेल फॉर्म में आने वाली डिजिटल ग्रीन कलर अजंता वॉल क्लॉक है, जो कि आपको एक स्टडी ब्लैक बॉडी के साथ क्लियर ग्लास भी मिलता है। डिजिटल एलईडी इंक्लूडेड है इस वॉल क्लॉक में और ये बैटरी और इलेक्ट्रिसिटी दोनों ही से यूज में ली जा सकती है। ये वॉल क्लॉक आपको 1350 रुपीज में मिल जाएगी एंड द लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन। सो नेक्स्ट एट नंबर 4th स्पॉट ऑन आवर लिस्ट इज ओरेवा वॉल क्लॉक। एज ए वॉल क्लॉक मैन्युफैक्चरर श्री ओदव जी भाई आर पटेल फाउंडेड द ओरेवा ग्रुप, जिसको हम अजंता मैन्युफैक्चरिंग प्राइवेट लिमिटेड से भी जानते हैं, जो कि काफी सक्सेसफुल रही है टू बिकम द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट क्लॉक मैन्युफैक्चरर। ओरेवा ने अपने आप को एक्सपैंड किया इन डिफरेंट प्रोडक्ट कैटेगरीज इंक्लूडिंग होम अप्लायंसेज, लाइट्स, ई बाइक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इलेक्ट्रिकल एक्सेसरी। ओरेवा एनालॉग वॉल क्लॉक हाई क्वालिटी प्लास्टिक में मैन्युफैक्चर हुई है एंड इट हैज वेरी ब्यूटीफुल वुडन फिनिश। हमारे होम, वर्कप्लेस और कंपनी को कॉम्प्लीमेंट करने के लिए एक पुराने और हिस्टोरिकल स्टाइल को मेंटेन करने के लिए इसको स्पेरिकल फॉर्म में मैन्युफैक्चर किया गया है। ये क्लॉक आपको 400 रुपीज में मिल जाएगी एंड द लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन। नेक्स्ट एट नंबर 3rd स्पॉट ऑन आवर लिस्ट इज रैक 28 वॉल क्लॉक। रैक 28 ने अपने आप को एक लीडिंग ब्रांड ऑफ प्रीमियम वॉल क्लॉक में एस्टैब्लिश किया है, which is offering a high-end selection of wall clocks with eye-catching designs and long-lasting durability. इस ट्रेंडी वॉल क्लॉक में हमें एक हाई क्वालिटी क्वार्ट्ज मूवमेंट मिलता है दैट इंश्योर्स प्रिसाइज टाइम कीपिंग। ये वॉल क्लॉक मल्टी कलर्ड है, जो कि कॉम्प्लीमेंट करती है हमारे घर के इंटीरियर डिज़ाइन को और बिजनेस को। लेट्स हैव अ लुक एट सम ऑफ इट्स अदर कैरेक्टरिस्टिक्स। जो फ्रेम है इस वॉल क्लॉक की वो हमें प्लास्टिक मटेरियल मिलती है एंड द डायल इज 11.75 इंचेस इन डायमीटर। रोबस्ट कंस्ट्रक्शन यूजेस हाई क्वालिटी मटेरियल, जो कि हमें ऑफर करती है लॉन्ग लास्टिंग स्टेबिलिटी एंड जो मेंटेनेंस है वो काफी कम है इस वॉल क्लॉक। ये वॉल क्लॉक आपको 800 रुपीज में मिल जाएगी and the link is in the description. Next at number 2nd spot on our list is Amazon brand Solimo wall clock. Solimo, as a major Amazon brand, is dedicated to providing high quality items at reasonable prices. It has a large product line that includes basic household items and kitchen appliances. Solimo wall clock एक stunning timepiece है, जो कि instantly improve कर देगा आपके घर के लुक को। एक स्पेरिकल वॉल क्लॉक है जिसमें स्टाइलिश स्केसिंग है, जो कि एकदम बेसिक और ब्यूटीफुल डिजाइन के साथ आती है। इट्स अ टेरिफिक ऑर्नामेंटल पीस फॉर योर इंटीरियर्स एंड वन ऑफ द ग्रेटेस्ट वॉल क्लॉक। लेट्स लुक एट सम एडिशनल फीचर्स। इसमें काफी ब्यूटीफुल डायल है जिसमें बिग नंबर्स का यूज किया गया है ताकि जो व्यूइंग है दूर से भी आराम से दिखे, और इसमें क्वार्ट्ज मूवमेंट का यूज किया गया है। फ्लॉन्ट लार्ज एंड बोल्ड न्यूमरल्स के साथ ये आता है दैट मेक्स इट इजियर फॉर चेकिंग द टाइम while improving the clock. ये वॉल क्लॉक आपको 575 रुपीज अराउंड मिल जाएगी and the link is in the description. Next at number 1 spot on our list is Ajanta Quartz wall clock. Ajanta Quartz was founded in 1971 and is an ISO 9001-2000 certified company, जो कि specialized है in manufacturing stunning wall clock art in India. Wall clocks, fans, LED lighting and household appliances भी ये कंपनी बनाती है, which is just amazing एंड काफी बड़ी प्रोडक्ट लाइन है इस कंपनी की। दिस अजंता क्वार्ट्ज वॉल क्लॉक इज अ वंडरफुली बिल्ट एंड वेल डिजाइन टाइम पीस, जो कि आपके घर या बिजनेस को काफी एनहांस्ड लुक प्रोवाइड करेगी। ये वॉल क्लॉक वन ऑफ द ग्रेटेस्ट वॉल क्लॉक में से एक है। टाइम को बड़े आराम से देखने के लिए इसमें काफी इजी टू रीड डिस्प्ले प्रोवाइडेड है। वॉल क्लॉक आपको अराउंड 400 रुपीज में मिल जाएगी एंड द लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन।